क्या आपको पता है कि अंतरिक्ष में डकार लेना बहुत खतरनाक होता है? जब हम कभी डकार लेते हैं तो हमारे मुंह से एक गैस निकलती है और वो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और मीथेन जैसी गैस का मिक्सचर होता है। लेकिन मजे की बात यह है कि जब आप अंतरिक्ष में जाते हो और वहां पर डकार लेते हो तो सिर्फ गैस नहीं, जो भी चीजें आपने खाई हैं वो सब मिक्स होकर थोड़ा बहुत बाहर आ जाता है और ये डकार पूरे मुंह का स्वाद एकदम गंदा कर देता है। इसका एक रीजन ये है कि पृथ्वी पर ग्रेविटी रहती है। लिक्विड और भोजन ग्रेविटी की वजह से नीचे रहता है और गैस ऊपर आ जाता है, इसलिए सिर्फ गैस बाहर निकलती है। लेकिन अंतरिक्ष में ग्रेविटी नहीं होती है, इसलिए सब एक साथ बाहर आता है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना।